रहमतुल्लाहि व बरकातहू व्यूअर्स मैं उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे अगर आपने हमारे बुजुर्ग ट्यूट्यूब के चैनल पर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बेलैकन कोल पर क्लिक कर दें क्योंकि आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके चलो अभी वीडियो की तरफ चलते हैं कि हमने पहले कुरान पाक की सूरतों और फ़जाइल पहली दो वीडियो के अंदर बयान कर दी हैं अब तीसरी वीडियो के अंदर हम बयान करेंगे खवा सूरत चौथी सूरत उस सूरत की तिलावत से गुनाहों से छुटकारा हासिल होगा अगर कोई औरत या मर्द जीना में मुबला हूँ अव्वल व आखिर ग्यारह ग्यारह मरतबा दरूद इब्राहिमी और दरमियान में सात मरतबा सूरत नशा पढ़ कर उसका पानी पिलाएँ उसकी बरकत से इन शेक उ साले हो जाएंगे खास सूरत पाँचवी सूरत अगर कोई शख्स बाज़ुग इकतालीस मरतबा सूरत को पढ़े तो उसके घर वाले फाके से महफूज रहेंगे और उसका पढ़ने वाला दुनिया के लोगों का निगाह में अज़ीज़ होगा इन श सूरत-ul-नाम खवासूरतनाम छूरत जो शख्स शख्सूरत इनाम को बावज़ो इकतालीस मरतबा पढ़े तो इन शर मुश्किल हर मुश्किल हल होगी और हर मकसद में कामयाबी होगी सूरत-ul-आराफ सातवीं सूरत अगर कोई शख्स बावज़ो अर्क गुलाब और ज़ाफरान से सूरत एराफ़ को पाक कागज़ पर पा लिखे और मोम जाम करके अपने पास रखे वो इन शी आँख की तक, आँख की तकलीफ़ और आँख की जख्म आँख के जखम से सेहत याब हो गए खवा सूरताल आठवीं सूरत अगर कोई शख्स ना हक कैद हो गया हो तो उसकी रोजाना तिलावत से वो अल्लाह ताला के त फल से रहा रहा हो जाए रिहा हो जाए नीज़ उसका पढ़ने वाला हमेशा कामयाब रहे इज़्ज़त हासिल हो दुश्मनों पर हैबत तारी हो अगर किसी शख्स को जालिम हाकिम या अदालत में जाना पड़े और परेशानी हो तो उसको चाहे कि सूरत लनफा लिखे और मोम जाम करके गले में डाल ले या दाएं बाज़ू पर बांधें, इनशा हाकिम उसके साथ नरमी से पेश आएगा सूरत यूनस दसवीं सूरत दुश्मन पर गलबा पाने और गलबा हासिल करने के लिए सूरत यूनस की तिलावत बहुत है उसकी कसरत से तिलावत आदमी को फतह जफर से हम किनार करता है हम किनार करती है मुश्किल के लिए उसकी तिलावत उस मुश्किल को आसान बना देती है खवा सूरत हूद ग्यारहवीं सूरत हर मुश्किल घड़ी में सूरत हूद की तिलावत बहुत फ़ायदेमंद है उस के पढ़ने से दुश्मन मगलूब रहता है उसके पढ़ने से दुश्मन मगलूब रहता है सूरत हर किस्म की हाजत बराबरी और ज़रूरत के लिए सूरत यूसुफ़ की तिलावत बहुत अहम अगर कोई शख्स अपने अहदे से मज़ूल हो गया हो या नौकरी से निकाल दिया गया निकाल दिया गया हो तो उसकी कसरत से तिलावत करें इन शह तापस अपने वापस अपने अहदे पर बहाल होगा अगर कोई गरीब व नादार हो तो उसकी तिलावत करने से बुकुम अल्लाह ताला गनी और मालदार होगा जो शख्स कुरान पा के हफ्ज का हफ्ज़ करना चाहता है तो सबसे पहले सूरत यूसफ हफ्ज़ करे इन ताला कुरान पाक बा आसानी हफ् होगा अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारा बुज़र कुरान ट्यूटर के चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बेलैकन कोल पर क्लिक करें क्योंकि हर आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके चलो भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में La hafiz